ना स्क्रीन पे जो आप ये में देख रहे हो यूनाइटेड स्टेट्स की नेवल शिप है जिसका नाम है मैथ्यू पेरी। ये रिसेंटली चेन्नई जो है पहुंची है और चेन्नई के डॉकयार्ड में एलएनटी का जो डॉकयार्ड है वहां इसकी रिपेयरिंग होगी। और ये अमेरिका का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है कार्गो वेसल है। एलएनटी का जो कट्टुपल्ली पोर्ट है वहां पे इसको जो है डॉक किया गया है। 11 मार्च से 29 मार्च तक जो है ये यहाँ पे रहने वाली है। इसके पहले भी अमेरिका का जो यूनाइटेड स्टेट्स नेवल शिप चार्ल्स ड्रू है वो अगस्त 2022 में भारत जो है आया था, जहाँ पे 11 दिन ये रहा और इसकी जो है रिपेयरिंग की गई। और इंडिया और अमेरिका ने 2+2 डायलॉग भी जो है यहाँ पे साइन किया था। तब ये कहा था कि हम जो है जो यूएस की शिप्स है उनकी जो रिपेयरिंग है वो बिल्कुल जो है भारत में हो सकती है।